दोस्तों आज हम सुनने वाले हैं सैटर्न ग्रह और हमारे यूनिवर्स की आवाज़ को। जैसा हम जानते हैं कि यूनिवर्स में साउंड नहीं होता, लेकिन फिर भी प्लैनेट, स्टार्स और हमारा यूनिवर्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकालते हैं। और जब इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को जब हम मैकेनिकल वेव में कन्वर्ट करते हैं तो हम इनको साउंड के फॉर्म में सुन सकते हैं। तो दोस्तों चलिए सुनते हैं सबसे पहले सैटर्न ग्रह की आवाज़। अब सुनते हैं ब्रह्मांड की आवाज़। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।